यहाँ पर यह लड़की जानबूझकर इस रोटी में 500 का नोट रख देती है और फिर नौकर से कहती है यह रोटी टेबल नंबर 1 वाले को ही देकर आना। फिर नौकर जैसे ही रोटी इनको देकर जाने लगता है तभी यह रोटी खोल कर देखते हैं और कहते हैं इसमें तो 500 के नोट है। यह नौकर सुन लेता है और मालकिन से जाकर कहता है तो मालकिन कहती है मैंने उसमें पैसे जानबूझकर रखे थे। तो नौकर कहता है मालकिन अपने ऐसा क्यों किया? तब मालकिन कहती है वो तुझे आगे खुद पता चल जाएगा। तभी ये दोनों इस लड़की के पास आते हैं। इस लड़की से कहता है मैडम अपने गलती से 500 का नोट, रुक जा बेटा। आज जो इस वीडियो को पूरा देखेगा और सच्चे मन से कमेंट में हर हर महादेव लिखेगा और चैनल को सब्सक्राइब करेगा तो उसकी मनोकामना इसी महीने में पूरी हो जाएगी। रोटी में रख दिया। तभी लड़की कहती है मैंने ये सब जानबूझकर किया। तुम्हारी ईमानदारी चेक करने के लिए मुझे अपने होटल के लिए एक ईमानदार मैनेजर चाहिए था।